रैसेस हो रहा है सरसों तेल से, बहुत बच्चे होते हैं जिनको रैसेस होता है, तो इस केस में आप जायफल का पेस्ट अप्लाई कर सकते हैं। जायफल को आप पीस लीजिए और उस पेस्ट को अपने बच्चे के चेस्ट में लगाइए, बैक में लगाइए, उसके पैर के तलवों में लगाइए, अच्छे से रब कर दीजिए। माथे में भी आप लगा सकते हैं, क्योंकि सर्दी खांसी होता है तो बच्चों को थोड़ा थोड़ा फीवर भी होता है अंदर से, तो आप हेड में भी लगाइए, तो अंदर से बच्चे को गर्माहट मिलेगी और बच्चे को रिलीफ मिलेगा इससे बहुत। ठीक है, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका बच्चा 6 मंथ प्लस है तो आप जायफल को हनी के साथ मिक्स करके भी अपने बच्चे को खिला सकते हैं। ठीक है, थोड़ा आधा चम्मच हनी ले लिया, उसमें थोड़ा सा जायफल मिक्स करके आप अपने बच्चे को चटा दीजिए। जब भी बच्चे का सोने का